हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल इम्प्रूव इंग्लिश विद पुरी। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि अगर आपकी नाक बंद हो जाती है तो उसमें से एक अजीब सा साउंड आता है। तो हम उसे कहते हैं कि तुम ऐसे सुड़ुक सुड़ुक क्यों कर रहे हो। तो उसे इंग्लिश में कह सकते हैं, तुम सुड़ुक सुड़ुक क्यों कर रहे हो, यानी नाक से आवाज़ आने को बोल सकते हैं। वाई आर यू स्निफलिंग, वाई आर यू स्निफलिंग, यानी तुम सुड़ुक सुड़ुक की आवाज़ क्यों कर रहे हो। Thank you for watching. If you are new, please subscribe my channel and share it. Thank you. Bye bye.